हेलो गाइस, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो हमारी कि आपके अच्छा बर्ड जो है वो 2 से 3 मरतबा ब्रीडिंग कैसे कर सकता है। तो आपको उसके साथ जो है कोई लोकल बर्ड लेना पड़ेगा और आपको उसके अंडे जो है उसकी मटकी के अंदर रख देने हैं। लेकिन उसकी टाइमिंग बशर्त ये है कि उसकी टाइमिंग दोनों की सेम होनी चाहिए अंडे देने की। तो आप लोकल बर्ड के अंडे निकाल के आप अच्छे वाले बर्ड के अंडे रख सकते हैं। ऐसा करने से आप अपने एक्सपेंसिव बर्ड से दोबारा 1 से 1.5 हफ्ते में ब्रीड ले सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर लाजमी करें।